हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है लक्की जंगीड़ और मैं एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल जीके विद लक्की के अंदर। जैसा कि आप लोगों को पता है जेजे वालों के जो टाइपिंग टेस्ट है वो शुरू हो गए हैं। लाइव टेस्ट मैं आप लोगों के सामने दिखा रहा हूं कि उनके लाइव टेस्ट 10 मिनट का टाइमर है। वो सभी स्टूडेंट तैयार बैठे हैं, बजाते ही स्टार्ट कर देंगे। रेडी साहब, स्टार्ट। कीबोर्ड की आवाज़ से गूंजना चाहिए ऑल। ध्यान सिर्फ अपने वर्ड पे रहना है। घबराना नहीं है। सत्रह 1750 तो कम से कम पहुंचाने हैं की स्टॉक। पाँच मिनट हो गए, 5 मिनट और हैं। इतना टाइम नहीं लगना चाहिए ढूंढने के लिए। मात्र 30 सेकंड और है। स्टॉप स्टॉप स्टॉप। जितने भी रेड लाइन आ रहे हैं वो सब हटा दीजिए वर्ड्स। कितने की स्टॉक्स आ रहे हैं? 2290। शाबाश, बहुत बढ़िया। कितने आ रहे हैं? 2190। शाबाश। हमारे 1500। कल कितने थे? 1300 1350। 1300 के समथिंग थे ना। चलो, हमारे कल कितने थे? पौने 1700। पौने 1700। आज कितने? 1840। हमारे कितने हैं? 2255। आपके 1622। कल का ऑफर लिया था ना। हमारे कितने हैं? 2383। शाबाश। कम से कम 1750 का तो आप पहले टारगेट रखिए।
जिनके भी कम आ रहे हैं 1750 का टारगेट रखिए सबसे पहले तो।